So let's start. Namaste and good afternoon to all of you. Myself Ruchi Dubey, Assistant Professor, Department of Education, University of Allahabad. First of all, I would like to thank Dr. Somu Singh for providing such a learning platform to all of us. Yes, I said that it is a learning platform for all of us because the lectures which are being delivered on this platform is being watched not only by the students but also by the teachers. As a teacher, delivering lecture in front of the students in a four-walled classroom is a different thing. While delivering lecture on an online platform like this is a totally different thing. Maybe right now I'm being watched by my own teachers, my seniors, my colleagues. So little nervousness on my part is obvious. So I request you all to please pardon me if I commit any mistakes. So let's start. The topic for today on which I'm going to talk is the constructivist approach to learning. Will you please kindly tell me whether I'm audible or not so that I can start my lecture? Meri awaaz clear hai? Kindly respond. Am I audible? Any one of you please respond. क्या आपको मेरी आवाज़ सुनाई दे रही है? So let's start. So the topic for today is the constructivist approach to learning. This topic has two points, learning and constructivist approach. So first let's take a brief overview of what is learning. So learning, what is learning? Learning is the modification of behavior through experience and training. Prasekshan evam anubhav ke dwara vyavhar mein parivartan hi adhigam hai. There are various approaches to learning like the behaviorist approach, cognitive approach, social approach, and one such approach is the constructivist approach. Actually, constructivism is a theory of knowledge. Now, the question arises, what is knowledge? Knowledge actually are the facts, informations, and skills acquired through experience or education. That means कि अनुभव एवं शिक्षा के द्वारा प्राप्त तथ्य सूचनाएं एवं कौशल ही ज्ञान है. And the crux of this constructivist approach is that knowledge is not received, or we can say that knowledge is not provided, rather knowledge is actively constructed. That means कि ये उपागम ये कहता है कि ज्ञान प्राप्त नहीं किया जा सकता, या कहें कि ज्ञान प्रदान नहीं किया जाता, बल्कि ज्ञान का निर्माण होता है. इसी कॉन्टेक्स्ट में अरविंदो ने कहा है कि नथिंग कैन बी टॉट, एवरीथिंग कैन बी लर्न. कुछ भी पढ़ाया नहीं जा सकता, सब कुछ सीखा जा सकता है. सो इट इज़ द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द टीचर्स टू प्रोवाइड अपॉर्चुनिटीज टू द स्टूडेंट टू create such situations before the students where the students can get experience, and after getting the experience, when the students will analyze those experience, they'll construct their own knowledge. Constructivism is an approach of learning which is based on the idea that knowledge is constructed by the learner through his mental activity. ये approach ये कहता है कि बालक अपने ज्ञान का निर्माण कुछ मानसिक क्रियाओं के आधार पर करता है, और ये अप्रोच इस बात पर एम्फसाइज करता है कि हाउ पीपल लर्न, लोग कैसे सीखते हैं. ये अप्रोच इस बात पर एम्फसिस देता है. एंड दिस अप्रोच कंसिडर्स दैट अ चाइल्ड लर्न्स बेस्ट व्हेन दे आर अलाउड टू कंस्ट्रक्ट पर्सनल अंडरस्टैंडिंग बेस्ड ऑन देयर ओन एक्सपीरियंसेस. दिस कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच टू लर्निंग इट अज्यूम्स दैट लर्निंग दैट व्हाइल लर्निंग Children create their own understanding of the world. कि सीखते समय बालक अपना खुद का एक समूह
एक समझ विकसित करता है इनफैक्ट. बट एज अगेंस्ट दिस द बिहेवियरिस्ट अप्रोच वॉज दैट द माइंड ऑफ द चाइल्ड इज लाइक अ टैबुला रासा और अ ब्लैंक स्लेट वेयर द टीचर कैन राइट एनीथिंग. बट द कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच अज्यूम्स दैट द माइंड ऑफ द चाइल्ड इज नॉट लाइक द टैबुला रासा और अ ब्लैंक स्लेट वेयर द टीचर कैन राइट एनीथिंग. बट इट एक्चुअली अज्यूम्स दैट व्हेन अ चाइल्ड कम्स टू अ क्लासरूम ही हैज सम previous knowledge, he has some previous experiences and he constructs his own new knowledge on the basis of that previous experience. इसका मतलब ये है कि जो व्यवहारवादी थे वो ये मानते थे कि जो बालक का मस्तिष्क है वो एक खाली स्लेट के समान है जिसमें शिक्षक जो चाहे वो लिख सकता है. लेकिन जो कंस्ट्रक्टिविस्ट थे वो उनका ये मानना था कि बालक का मस्तिष्क एक खाली स्लेट नहीं है बल्कि जब क्लास में बच्चा आता है तो उसके पास कुछ पूर्व ज्ञान होता है, कुछ पूर्व अनुभव होते हैं और वो अपने नए ज्ञान का निर्माण अपने उन्हीं पूर्व अनुभवों के आधार पर करता है. अकॉर्डिंग टू कंस्ट्रक्टिविज्म द लर्नर क्रिएट मीनिंग और कंस्ट्रक्ट्स मीनिंग ऑन द बेसिस ऑफ द सोशल एंड कल्चरल बैकग्राउंड. इसका मतलब ये है कि जो अधिगम करता है वो अपने सामाजिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि के आधार पर अपने ज्ञान का निर्माण करता है. दैट मीन्स अ चाइल्ड क्रिएट्स नॉलेज ऑन द बेसिस ऑफ हिज परसेप्शन इंटरैक्शन एंड एक्सपीरियंस. दैट मीन्स कि जो बच्चा है वो अपने ज्ञान के निर्माण में अपना प्रत्यक्षीकरण का प्रयोग करता है, अंतःक्रिया का प्रयोग करता है और अपने अनुभवों का प्रयोग करता है. लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड इट विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल. सपोज एन इंग्लिश टीचर वांट्स टू टीच एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस इन अ क्लास विद द हेल्प ऑफ कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच. देन द टीचर विल नॉट इनिशियली टेल द रूल्स ऑफ चेंज एक्ट of changing active voice into passive voice to the students. Instead of it, the teacher will try to give few examples to the student. For example, the teacher can give example that she rang the bell and the bell was rung by her. Another example can be he sang a song, the song was sung by her. Then the teacher will ask the student to observe and analyze what differences can be seen in the active voice and passive voice. And then the students, by observation of those examples, will come to the conclusion that when an active voice is changed into a passive voice, then few changes happen. First is the object becomes the subject. Second, the subject becomes the object. The form of the verb changes and it is preceded by verb. So here the students have constructed knowledge regarding active voice and passive voice by themselves. देखिए यहाँ पर इस एग्जाम्पल में टीचर ने पहले बच्चों को रूल नहीं बताया कि एक्टिव वॉइस को पैसिव वॉइस में चेंज करने का क्या रूल है बल्कि उनको एग्जाम्पल्स दिया और स्टूडेंट से कहा गया कि वो उन एग्जाम्पल्स को ऑब्जर्व करके खुद बताएं कि जब एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस में बदलती है तो क्या चेंजेस आते हैं. स्टूडेंट ऑब्जर्व करते हैं, खुद एक कंक्लूजन तक पहुँचते हैं कि जब एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस में बदल रही है तो ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन जाता है, वर्ब का फॉर्म बदल जाता है और एक बाय वर्ड भी ऐड हो जाता है. सो विद द हेल्प ऑफ दीज थिंग्स द टीचर हैज ट्राइड टू कंस्ट्रक्ट नॉलेज अमंग स्टूडेंट. सो रिकग्नाइजिंग द इम्पॉर्टेंस ऑफ द कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच, नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 हैज रिकमेंडेड द शिफ्ट From behaviorism to constructivism. राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा 2005 ने ये सुझाव दिया कि there should be a shift from behaviorism to constructivism. व्यवहारवाद से हमको संरचनावाद की तरफ बढ़ने की आवश्यकता है. And NCF 2005 states that there is a need to recognize the child as a natural learner and knowledge as the outcome of the child's own activity. नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क ये कहता है कि हमें ये जानने की आवश्यकता है कि विद्यार्थी एक प्राकृतिक अधिगम करता है और जब वो सीखने का प्रयास करता है तो ज्ञान का निर्माण होता है. इट मीन्स दैट सच अ लर्निंग एनवायरनमेंट शुड बी क्रिएटेड वे स्टूडेंट कैन कंस्ट्रक्ट देयर ओन नॉलेज, डेवलप देयर कैपेसिटीज एंड रिमेन एज एक्टिव लर्नर्स. नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क हैज़ ऑल्सो गिवन इम्पॉर्टेंस टू द मेथड ऑफ
learning of the child. It says that how a child learns is more important than what a child learns. राष्ट्रीय पाठ्यचर्या रूपरेखा ये कहती है कि बालक क्या सीखता है इससे ज्यादा महत्वपूर्ण है कि बालक कैसे सीखता है. अकॉर्डिंग टू कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच, नॉलेज इज एक्टिवली कंस्ट्रक्टेड बाय द लर्नर एंड नॉट पैसिवली रिसीव्ड बाय द लर्नर फ्रॉम द एनवायरमेंट. ये जो संरचनावादी उपागम है उसके अनुसार जो अधिगम करता है वो ज्ञान को निष्क्रिय रूप से प्राप्त नहीं करता बल्कि वो सक्रिय रूप से ज्ञान का निर्माण करता है. एंड दिस पॉइंट हैज बीन फोकस्ड बाय वैन ग्लासरफील्ड आल्सो इन हिज डेफिनेशन ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म व्हेन ही स्टेट्स दैट कंस्ट्रक्टिविज्म इज बेस्ड ऑन द बिलीफ दैट नॉलेज इज नॉट पैसिवली रिसीव्ड बट इट इज एक्टिवली बिल्ट अप. If we talk about the definitions of constructivism, we can conclude that constructivism is not a single theory of learning. It includes various ideas of learning. संरचनावाद कोई एक अधिगम का सिद्धांत नहीं है बल्कि इसमें बहुत सारे ideas अधिगम से संबंधित included हैं. Like Piaget. Piaget कहते हैं कि constructivism is a system of explanation of how learners adapt and refined knowledge. Similarly, Crowther said that constructivism means that as we experience something new, we internalize it with our past experiences or knowledge constructs we have previously established. In the same line, Bruner said that learning is an active social process in which students construct new ideas or concepts based on their current knowledge. Since here we have discussed what is constructivism, what is the definition of constructivism. So now let's talk about types of constructivism. Basically, there are four types of constructivism: cognitive constructivism, social constructivism, radical constructivism, and humanistic constructivism. And now I'll be discussing each one of them in detail. The first is cognitive constructivism. Cognitive constructivism emphasizes that an individual learns best when they actively construct knowledge by their own understanding. Cognitive constructivism ये कहता है कि व्यक्ति सबसे अच्छी तरह से तब सीखता है जब वो अपनी समझ के अनुसार अपने ज्ञान का निर्माण करे. And Piaget is called the father of cognitive constructivism. According to Piaget, to know something means acting on that particular thing. पियाजे का ये मानना था कि अगर हम किसी चीज़ को सच में जानना चाहते हैं तो हमको उस पर कार्य करना होगा. यहाँ कार्य करने का मतलब या एक्टिंग का मतलब है वी हैव टू मॉडिफाई इट, वी हैव टू ट्रांसफॉर्म इट एंड वी ऑल्सो हैव टू अंडरस्टैंड द प्रोसेस ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन एंड बाय दिस नॉलेज कैन बी कंस्ट्रक्टेड. दैट मीन्स कि अगर हम किसी चीज़ को सच में जानना चाहते हैं तो हमको उस पर कार्य करना होगा और कार्य करने के लिए हमें उसमें परिवर्तन करना होगा, सुधार करना होगा और सुधार की जो प्रक्रिया है उसको भी समझना पड़ेगा तभी हमारे ज्ञान का निर्माण हो सकेगा. सिमिलरली कन्फ्यूशियस हैज ऑल्सो सेड दैट आई हियर एंड आई फॉरगेट, आई सी एंड आई रिमेंबर, आई डू एंड आई अंडरस्टैंड. दैट मीन्स कि अगर हम किसी चीज़ को सुनते हैं तो हम उसे भूल जाते हैं, अगर हम किसी चीज़ को देखते हैं तो हम उसे याद रखते हैं, लेकिन अगर हम किसी चीज़ को करते हैं तो हम एक्चुअली में उसको समझ जाते हैं. दैट मीन्स इफ वी रियली वॉन्ट टू अंडरस्टैंड एनी थिंग वी हैव टू एक्ट ऑन इट. अकॉर्डिंग टू पियाजेट, when a child passes through the four stages of development, that is the sensory motor stage, pre-operational stage, concrete operational stage and formal operational stage, he uses his schema, assimilation, accommodation and equilibration in the process of knowledge construction. The second type of constructivism is social constructivism, which emphasized on the fact that the culture or the environment plays a very important role in the knowledge construction. Social constructivism ये कहता है कि ज्ञान के निर्माण में बालक की संस्कृति एवं उसका वातावरण बहुत अहम भूमिका निभाता है. And in the field of social constructivism, name of Vygotsky is very prominent and he has been called the father of social constructivism. Vygotsky के अनुसार जो सीखना है वो सामाजिक अंतःक्रिया का परिणाम है
learning is a result of social interaction. It means that we as social animals, when we interact with the members of the society, we share our ideas, and as a result of sharing our ideas, that is as a result of interaction with the other members of the society, we construct our own understanding, and as a result we learn. That means ki hum ek samajik prani होते हुए जब समाज के लोगों के साथ अंतर्क्रिया करते हैं, अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, तो उसके आधार पर जो मेंबर्स हैं सोसाइटी के, समाज के जो सदस्य हैं, वो अपनी खुद की समझ विकसित करते हैं और चीज़ों को सीख जाते हैं. सो वी कैन से दैट अकॉर्डिंग टू सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म, इंटरैक्शन प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन लर्निंग. अंतर्क्रिया जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है अधिगम में. फॉर एग्जाम्पल, व्हेन अ टीचर टीचर्स इन क्लास, जब एक शिक्षक क्लास में पढ़ाता है, तो देर इज एन इंटरेक्शन बिटवीन द टीचर एंड द स्टूडेंट, बिटवीन द स्टूडेंट एंड द स्टूडेंट, एंड बिटवीन द स्टूडेंट एंड द एनवायरमेंट. दैट मीन्स जब क्लास में शिक्षक पढ़ा रहा है, तो शिक्षक और छात्र के बीच भी अंतर्क्रिया होती है, छात्र और छात्रों के बीच भी अंतर्क्रिया होती है, और छात्र का उसके वातावरण के साथ भी अंतर्क्रिया होती है, और इन सब अंतर्क्रियाओं के आधार पर बालक अपने ज्ञान का निर्माण करता है. सो दिस पॉइंट इम्प्लाइज दैट व्हाइल टीचिंग इन द क्लास, द टीचर शुड क्रिएट सच अ लर्निंग एनवायरनमेंट वेयर स्टूडेंट्स कैन इंटरैक्ट एंड कोऑपरेट विद ईच अदर इन ऑर्डर टू कंस्ट्रक्ट नॉलेज. Vygotsky has also emphasized on zone of proximal development. Vygotsky ने zone of proximal development की बात कही, जिसे हिंदी में कहा जाता है समीपस्थ विकास का क्षेत्र. Now, this may be a new thing for few of you, कि what is zone of proximal development or what is ZPD. It means that if proper guidance and support is given to the learner, then they can perform the tasks which are beyond their actual development level but within their level of potential development. It means that learner has the ability, he has the potential, and if proper guidance and support is given to him, then they can perform those tasks which initially appears beyond their actual development level. That means agar hum ise hindi mein kehna chahe to ye keh sakte hain ki vyakti ke paas yogyata hai, और अगर उसे सही तरह से मदद की जाए या निर्देशन दिया जाए, तो वो अपने वास्तविक विकास के स्तर से परे जाकर भी कार्य को कर सकता है. Here actual development means what learner can do without any help. वास्तविक विकास का मतलब है वो कार्य जो व्यक्ति बिना किसी की सहायता से कर सकता है. And ZPD means what learner can do with the help and support of अदर्स. जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट का मतलब है वो कार्य जो बालक किसी की मदद के द्वारा करता है. सो वॉट इज जेड पी डी? एक्चुअली जेड पी डी इज द डिफरेंस बिटवीन वॉट लर्नर कैन डू विथ हेल्प एंड वॉट लर्नर कैन डू विदाउट हेल्प. थ्री कॉम्पोनेंट्स आर वेरी इंपॉर्टेंट इन द प्रोसेस ऑफ जेड पी डी. फर्स्ट इज प्रेजेंस ऑफ मोर नॉलेजेबल अदर, सेकेंड इज द सोशल इंटरेक्शन, एंड द थर्ड इज सपोर्ट प्रोवाइडेड बाय दैट पर्सन. इसका मतलब ये हुआ कि ZPD के प्रोसेस के लिए तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं. पहली चीज़ ये है कि एक ज़्यादा ज्ञानी व्यक्ति का प्रेजेंस होना, सेकेंडली उस व्यक्ति का उस बालक के साथ अंतर्क्रिया होना, और तीसरा सपोर्ट प्रोवाइड करना उस मोर नॉलेजेबल अदर का, उस पर्सन को. द थर्ड टाइप ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म इज रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म, एंड रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म बिलीव्स दैट देर इज नो ऑब्जेक्टिव नॉलेज, बट नॉलेज इज सब्जेक्टिव, एंड ईच इंडिविजुअल कंस्ट्रक्ट हिज ओन नॉलेज डिपेंडिंग अपॉन हिज इंडिविजुअल डिफरेंसेज. दैट मीन्स कि जो रेडिकल कंस्ट्रक्टिविज्म है वो ये मानता है कि ज्ञान वस्तुनिष्ठ नहीं होता, बल्कि ज्ञान आत्मनिष्ठ होता है, और हर व्यक्ति अपने ज्ञान का निर्माण अपने आधार पर करता है, अपनी व्यक्तिक भिन्नता के आधार पर करता है. द फोर्थ टाइप ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म इज ह्यूमनिस्टिक कंस्ट्रक्टिविज्म, एंड इट वॉज गिवन बाय नोवाक, एंड नोवाक इज ऑफ द व्यू दैट इमोशन प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन लर्निंग. नोवाक का ये मानना था कि सीखने की प्रक्रिया में हमारे संवेग बहुत अहम भूमिका निभाते हैं,
और नोवाक ने एक और बात कही कि ही सेड दैट कंसेप्ट मैप इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट इन द प्रोसेस ऑफ नॉलेज कंस्ट्रक्शन. So till here, if we focus on the development of constructivism, तो we can say that जितने भी नए विचारक आए constructivism की field में, हर ने constructivism में एक नया आयाम, एक नया dimension add किया. For example, Piaget. Piaget emphasized on cognition, on knowledge construction. Vygotsky emphasized on social interaction in knowledge construction, and Novak emphasized on emotions in knowledge construction. Now we come to principles of constructivist approach of learning. Constructivist approach सीखने का जो constructivist approach है उसके main principles क्या हैं. First and the foremost principle of constructivism is that knowledge is not received passively, but it is actively built up by the learner. ज्ञान निष्क्रिय रूप से प्राप्त नहीं किया जाता, बल्कि ज्ञान का सक्रिय रूप से निर्माण होता है. लर्नर रिमेन्स एक्टिव, नॉट पैसिव. लर्नर हमेशा एक्टिव रोल प्ले करता है, पैसिव रोल प्ले नहीं करता है. इट एम्फसाइजेस ऑन लर्नर सेंटर्ड अप्रोच, अधिकमकर्ता केंद्रित अप्रोच है ये. एंड दिस अनदर प्रिंसिपल ऑफ दिस अप्रोच इज दैट द प्रीवियस नॉलेज ऑफ द लर्नर हैज़ एन इम्पैक्ट ऑन लर्निंग प्रोसेस. पूर्व ज्ञान सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करता है. अनदर थिंग इज लर्निंग इज अ कंस्ट्रक्टिव प्रोसेस. कंस्ट्रक्शन ऑफ मीनिंग अकर्स थ्रू रिफ्लेक्शन ऑन एक्सपीरियंस. जो कंस्ट्रक्शन है, जो मीनिंग, जो ज्ञान का जो निर्माण होता है वो अपने अनुभवों पर रिफ्लेक्शन करने से होता है. अनदर प्रिंसिपल ऑफ लर्निंग इज दैट लर्निंग इज कॉन्टेक्चुअल. सीखना संदर्भात्मक होता है. वी डू नॉट लर्न आइसोलेटेड फैक्ट, वी ऑलवेज लर्न इन रिलेशनशिप टू वॉट वी हैव ऑलरेडी लर्न. दैट मीन्स कि हमें जितना ज़्यादा पता होगा हम उतना ज़्यादा सीख सकते हैं. सीखना हमेशा संदर्भात्मक होता है. हम हमेशा जब नई चीज़ को सीखते हैं तो अपने पूर्व ज्ञान के आधार पर ही सीखते हैं. अनदर प्रिंसिपल ऑफ लर्निंग, कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच टू लर्निंग इज दैट इट टेक्स टाइम टू लर्न. सीखने में समय लगता है. वी कैन नॉट लर्न एनीथिंग इंस्टेंटली. हम अचानक से किसी चीज़ को नहीं सीखते हैं, बल्कि लर्निंग नीड्स डेवलपमेंट ऑफ इनसाइड, रिफ्लेक्शन एंड पॉन्डरिंग ओवर आइडियाज. अनदर प्रिंसिपल इज दैट मोटिवेशन प्लेज अ की रोल इन लर्निंग. अगर हम संरचनात्मक रूप से किसी चीज़ को सीखना चाहते हैं, संरचनावादी उपागम के थ्रू अगर हम किसी चीज़ को सीखना चाहते हैं, तो उसमें अभिप्रेरणा बहुत अहम भूमिका निभाती है. एंड देर आर फाइव ईज ऑफ कंस्ट्रक्टिविज्म: एंगेज, एक्सप्लोर, एक्सप्लेन, एलैबोरेट एंड एवैल्यूएट. अगर हम ये चाहते हैं कि जो बालक है वो होती है, क्योंकि रचनात्मक अधिगम वातावरण के बिना अधिगम नहीं हो सकता है. नाउ द क्वेश्चन अराइजेस दैट व्हाट इज कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट. रचनात्मक अधिगम वातावरण क्या है? तो रचनात्मक अधिगम वातावरण एक ऐसा वातावरण है जो अधिगमकर्ता को उनकी समझ विकसित करने में मदद करता है. कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट इज एन एनवायरनमेंट विच फैसिलिटेट्स लर्निंग बाय हेल्पिंग द लर्नर टू डेवलप देयर ओन अंडरस्टैंडिंग. सो नाउ लेट्स डिस्कस, सो व्हाट आर द फीचर्स ऑफ कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम. द फर्स्ट फीचर ऑफ अ कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम और द फर्स्ट फीचर ऑफ अ कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट इज दैट इट बिगिंस विथ होल एंड एक्सपैंड्स टू पार्ट. कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट में जो भी ज्ञान प्रदान किया जाता है, या कहें कि जो भी पढ़ाया जाने की कोशिश की जाती है, वो संपूर्णता से शुरू की जाती है और फिर अंशों तक पहुंचती है. फॉर एग्जांपल, अगर एक साइंस टीचर है और वो बच्चों को पार्ट्स ऑफ फ्लावर पढ़ाना चाहता है, तो वो क्लास में डेमोंस्ट्रेशन के लिए पूरा का पूरा फूल लेके आएगा बच्चों को दिखाने के लिए, ताकि फिर उनको उसके पार्ट्स बता सके. ना कि पार्ट्स लेके आएगा, सेपल्स पेटल्स को अलग करके नहीं लाता है, बल्कि वो पूरा का पूरा फूल लाता है क्लास में. वो लड़का फूल या हाइबिस्किस का फ्लावर लाता है और फिर बच्चों से पूछता है कि आप बताइए कि इसके पार्ट्स
क्या है. दैट मीन्स द टीचिंग बिगिंस विद द होल एंड एक्सपैंड्स टू पार्ट. संपूर्णता से शुरू होकर अंशों तक पहुंचती है. अनदर फीचर ऑफ अ कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम इज दैट इट एम्फसाइजेस ऑन स्टूडेंट्स क्वेश्चंस. कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट में जो विद्यार्थी के प्रश्न हैं उनको बहुत महत्वपूर्ण माना जाता है. शिक्षक बच्चों को एनकरेज करता है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्न पूछे, इंक्वायरी करे, बिकॉज उनसे इससे ही उनकी समझ का विकास होता है. अनदर फीचर इज दैट लर्निंग इज बिल्ट ऑन इंटरैक्शन. जो सीखना है वो अंतःक्रिया पर निर्भर करता है. जो बालक का पूर्व ज्ञान है, उनकी बिलीव्स हैं, उनके एटीट्यूड्स हैं, वो नॉलेज कंस्ट्रक्शन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं. अनदर थिंग ऑफ कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट इज दैट इट एम्फसाइजेस ऑन कोऑपरेटिव लर्निंग एंड कोलैबोरेटिव लर्निंग. नाउ हियर आई वांट टू मेक वन थिंग वेरी क्लियर दैट collaboration does not means acquiring knowledge from others, but it means to create individual meaning with the help of others. And by working in collaboration, it is not the group that learns, but it is the individual members who actually learns. Students learn from one another through collaboration, group discussion, seminar ke through collaborative learning mein jo vidyarthi hai wo apne group mein seekhta hai. In constructivist learning environment, student plays a very important role. अगर हम एक रचनात्मक अधिगम वातावरण की बात करते हैं या हम constructivist approach की बात करते हैं तो उसमें जो विद्यार्थी है उसकी बहुत अहम भूमिका है. He plays the central role because he remains active throughout. उसको सक्रिय रूप में present रहना पड़ता है क्योंकि तभी वो अपने ज्ञान का निर्माण करता है. It is the student who asks the questions, it is the student who interact, it is the student who cooperate with others, it is the student who do the analysis. विद्यार्थी ही है जिसको प्रश्न पूछना है, विद्यार्थी ही है जिसको इंटरैक्शन करना है, विद्यार्थी ही है जिसको सेल्फ इवैल्यूएशन करके अपने ज्ञान का निर्माण करना है. रचनात्मक अधिगम वातावरण अगर हम देखते हैं, कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट की बात कर रहे हैं, तो ऐसे एनवायरनमेंट में शिक्षक की भूमिका बिल्कुल डिफरेंट हो जाती है एज कम्पेयर टू अ ट्रेडिशनल क्लासरूम. टीचर इन अ कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट वर्क एज अ गाइड, एज अ हेल्पर एंड एज अ फैसिलिटेटर. दे हेल्प द स्टूडेंट्स टू रियलाइज देयर पोटेंशियल, दे एनकरेज द स्टूडेंट टू आस्क क्वेश्चन, दे एनकरेज द स्टूडेंट टू टेक पार्ट इन डिस्कशन, दे एनकरेज द स्टूडेंट टू आस्क various thought-provoking questions. Actually, यहाँ पर जो शिक्षक है वो बच्चों से application-based questions ज़्यादा पूछता है rather than theoretical question. और शिक्षक ये सारी भूमिकाएँ इसलिए निभाता है कि ताकि बालक अपने ज्ञान का निर्माण खुद कर सके. अब बात constructivist learning environment की हो रही है, तो जो constructivist learning environment है उसमें जो assessment का process है, जो मूल्यांकन की का तरीका है, वो भी different होता है. Like here, the assessment is done on the basis of anecdotal records, project-based learning, oral presentation. Mayer in 1999, he said that the constructivist learning environment must include certain practices. Mayer का ये मानना था कि constructivist learning environment में कुछ चीज़ें होना बहुत ज़रूरी हैं, कुछ practices होनी बहुत ज़रूरी हैं. उसमें पहला उन्होंने कहा personal construction of reality. Students को अपने ज्ञान का निर्माण खुद की वास्तविकता के अनुसार करना चाहिए. इसका मतलब है कि वे खुद के एक्सपीरियंस के आधार पर, खुद के अनुभवों के आधार पर अपने ज्ञान का निर्माण करते हैं. सेकेंड पॉइंट विच मे आर पॉइंटेड आउट वॉज सिम्युलेटेड ऑथेंटिक लर्निंग एक्सपीरियंस. दैट इज द लर्निंग एनवायरनमेंट शुड बी डेवलप्ड ऑन अ रियल लाइफ एक्सपीरियंस. That means that teachers, while giving examples in the classroom, he should try to give real life example and not hypothetical example, because then only that student will be able to relate him themselves and it will help in knowledge construction. That means ki class mein example dete samay shikshak ko vastavik jeevan se sambandhit उदाहरण देने चाहिए, क्योंकि तभी जो विद्यार्थी है वो अपने आप को उस एग्जाम्पल से रिलेट कर पाएगा और उसका नॉलेज कंस्ट्रक्शन हो पाएगा. अनदर पॉइंट विच मेयर पॉइंटेड आउट वॉज मल्टीपल पर्सपेक्टिव.
मेयर का ये मानना था कि द टीचर मस्ट ट्राई टू डेवलप मल्टीपल पर्सपेक्टिव अमंग स्टूडेंट, दैट इज द टीचर शुड ट्राई टू गिव अपॉर्चुनिटी टू द स्टूडेंट टू सी अ पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट इन व्यू ऑफ वेरियस डायमेंशंस. टीचर्स मस्ट कीप इन माइंड दैट ऑल द स्टूडेंट्स डू नॉट लर्न इन द सेम वे. सारे बच्चे एक तरीके से नहीं सीख सकते हैं. उनको बच्चों को अवसर देना चाहिए कि वो एक ही चीज़ को अलग अलग पर्सपेक्टिव से देखें और उसको समझें. फॉर एग्जाम्पल, एक मैथमेटिक्स टीचर अगर क्लास में स्टूडेंट से ये पूछता है कि अगर हम एक इवन नंबर को ऑड नंबर में चेंज करना चाहते हैं तो क्या करना होगा, और फिर खुद ही एक आंसर दे देता है कि किसी भी इवन नंबर में अगर हम वन ऐड करेंगे तो वो एक ऑड नंबर बन जाएगा. ठीक, बट यहाँ पर टीचर को ये भी ध्यान में रखना पड़ेगा कि जो स्टूडेंट हैं वो इससे अगेंस्ट दूसरे आंसर्स भी दे सकते हैं. स्टूडेंट्स अपने अकॉर्डिंग, अपने अनुभवों के आधार पर इसी पर्टिकुलर क्वेश्चन को मल्टीपल पर्सपेक्टिव से देखेंगे और डिफरेंट आंसर्स देंगे. लाइक स्टूडेंट कैन आंसर कि अगर हम एक इवन नंबर को ऑड नंबर में बदलना चाहते हैं तो ठीक है, वन ऐड तो कर सकते हैं बट अगर हम वन माइनस करेंगे तब भी हमें एक ऑड नंबर मिल जाएगा. कोई स्टूडेंट ये भी आंसर दे सकता है कि अगर हम इवन नंबर में अगर एक ऑड नंबर ऐड कर देंगे तब भी हमको ऑड नंबर मिल जाएगा, अगर हम इवन नंबर से ऑड नंबर को माइनस कर देंगे तब भी हमको ऑड नंबर मिल सकता है. नाउ द नेक्स्ट पॉइंट विच आई वॉन्ट टू कवर हियर इज द व्हाट आर द मेथड्स ऑफ टीचिंग अकॉर्डिंग टू द कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच. शिक्षण विधियाँ कौन सी हो सकती हैं इस संरचनावादी उपागम में. उसमें पहला है प्रॉब्लम सॉल्विंग, डिस्कवरी लर्निंग, इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग, कोलैबोरेटिव ग्रुप वर्क एंड वन अदर पॉइंट इज स्कैफोल्डिंग. स्कैफोल्डिंग इज अगेन मे बी इट इज़ अ न्यू वर्ड फॉर फ्यू ऑफ यू, सो आई विल बी डिस्कसिंग वॉट इज स्कैफोल्डिंग नाउ. एक्चुअली स्कैफोल्डिंग मेथड वॉज गिवन बाय ब्रूनर एंड स्कैफोल्डिंग मीन्स प्रोवाइडिंग सपोर्ट. इट इज़ अ टेक्निक to provide support to a child in order to increase his competence or performance. That means कि scaffolding एक ऐसी तकनीक है जिसमें जो शिक्षक है वो विद्यार्थी को मदद करता है, सपोर्ट करता है ताकि वो अपनी परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर सके. इन scaffolding, टीचर इनिशियली gives सपोर्ट टू द लर्नर एंड देन ग्रेजुअली reduces द सपोर्ट when at a time when student develop their own understanding. शुरुआत में तो वो पूरा फुल सपोर्ट देता है शिक्षक, लेकिन जब बच्चे की अपनी समझ विकसित हो जाती है तो शिक्षक धीरे धीरे करके अपने सपोर्ट को कम करता जाता है और फाइनली स्टूडेंट बिना किसी सपोर्ट के उस कार्य को कर सकता है. As Lao Tzu has also said, then when students are ready, teachers appears, and when students are fully ready, teachers disappears. अभी तक हमने बात करी कि कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच क्या है, उसकी विशेषताएं क्या हैं, कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरनमेंट कैसा होता है, मेथड्स ऑफ टीचिंग क्या हैं, टाइप्स क्या हैं. नाउ यहाँ तक आने के बाद व्हाट वी हैव टू एक्सप्लोर इज व्हाट इज़ द डिफरेंस बिटवीन ट्रेडिशनल क्लासरूम एंड अ कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम. सो लेट्स पॉइंट आउट first difference between a traditional classroom and a constructivist classroom is that in traditional classroom the teaching begins with part and proceeds to whole, and in constructivist classroom the teaching begins with whole and proceeds to part. This I have already discussed. The second point of difference is that in traditional classroom assumes that knowledge is inert, while the constructivist classroom assumes that the knowledge is dynamic and it changes with experience. जो ज्ञान है वो गतिशील होता है और अनुभवों के साथ बदलता रहता है. Third point of difference is that students' questions and interests are not given importance in traditional classroom. एक परंपरावादी कक्षा में विद्यार्थी के प्रश्नों या विद्यार्थी के रुचि को ज़्यादा महत्व नहीं दिया जाता, बल्कि constructivist classroom में इन दोनों ही बातों को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जाता है, क्योंकि ये मानता ही है कि जितना विद्यार्थी प्रश्न पूछेगा उतनी ज़्यादा उसके अंदर समझ विकसित होगी. ट्रेडिशनल क्लासरूम रोट एंड मेमोरी को एम्फोसाइज करता है, रटन विद्या पर ज़्यादा बल देता है, पर एज अगेंस्ट दिस कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम एम्फोसाइज मोर ऑन अंडरस्टैंडिंग एंड थिंकिंग.
Other point of difference is that in traditional classroom, learners are passive listeners. Traditional classroom में जो अधिगम करता है वो एक निष्क्रिय श्रोता की तरह होता है, वो सिर्फ ज्ञान को प्राप्त कर रहा है, वो बैठता है और सुनता है। लेकिन constructivist classroom में जो विद्यार्थी है वो एक्टिव लर्नर का रोल प्ले करता है, वो एक सक्रिय अधिगमकर्ता की भूमिका निभाता है, क्योंकि वो अपने ज्ञान का निर्माण खुद कर रहा है। In traditional classroom, the students work individually. विद्यार्थी व्यक्तिगत रूप से कार्य करते हैं परंपरागत कक्षा में, लेकिन constructivist classroom में students ग्रुप में या समूह में काम करते हैं। इसीलिए ट्रेडिशनल क्लासरूम का जो अप्रोच है वो ज़्यादा कॉम्पिटिटिव होता है, प्रतियोगिता ज़्यादा दिखाई देती है ट्रेडिशनल क्लासरूम में। बट अगेंस्ट दिस इन कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम में कोलैबोरेटिव अप्रोच होता है। अनदर पॉइंट ऑफ डिफरेंस इज विथ रिगार्ड टू द रोल ऑफ द टीचर। इन ट्रेडिशनल क्लासरूम द रोल ऑफ द टीचर इज मोर अथॉरिटेटिव, वाइल इन कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम द रोल ऑफ द टीचर इज मोर डेमोक्रेटिक। In traditional classroom, the teacher disseminate information to the students, शिक्षक ज्ञान प्रदान करता है और विद्यार्थी ज्ञान को receive करता है। लेकिन constructivist classroom में teachers have dialogue with the students, वो बच्चों के साथ बातचीत करते हैं, अंतःक्रिया करते हैं और फिर उसके आधार पर students के ज्ञान का निर्माण होता है। Assessment technique is also totally different in traditional and constructivist classroom. In traditional classroom, assessment is based on the test where the students are required to produce the correct answer. While in constructivist classroom, assessment is based on test as well as on the observation of student. So in a nutshell, we can say that in traditional classroom, product of learning is more important. अधिगम का उत्पाद ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बट इन कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम बोथ द प्रोसेस ऑफ लर्निंग एज वेल एज द प्रोडक्ट ऑफ लर्निंग इज एम्फसाइज्ड। सो नाउ वी कैन डिस्कस दैट व्हाट आर द एडवांटेजेस ऑफ कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच ऑफ लर्निंग। कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच के बारे में हमने इतनी बात कर ली, तो वी कैन पॉइंट दैट व्हाट आर इट्स एडवांटेजेस, इसके लाभ क्या हैं। तो पहला लाभ तो ये है कि इसमें जो लर्नर है वो बहुत एक्टिव रोल प्ले कर रहा है, बहुत सक्रिय भूमिका निभाता है। सेकेंड पॉइंट ऑफ एडवांटेज इज दैट इट एम्फसाइजेस मोर ऑन थिंकिंग एंड अंडरस्टैंडिंग, ज़्यादा चिंतन की प्रक्रिया पर यह ज़्यादा बल देता है। इट एनकरेज स्टूडेंट्स टू रिफ्लेक्ट एंड एवेल्युएट देयर वर्क, ये बच्चों को एनकरेज करता है कि वो खुद अपने ज्ञान का निर्माण करें, खुद रिफ्लेक्शन करें अपने अनुभवों पर। दिस अप्रोच इज मोर स्टूडेंट सेंटर्ड, ये भी इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है। और अगर हम कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच के थ्रू अगर हम किसी चीज़ को सीखते हैं तो वो जो सीखना है दैट इज़ मोर परमानेंट, वो स्थायी होता है। अनदर थिंग इज दैट इट डेवलप्स क्रिटिकल थिंकिंग एंड एनालिसिस ऑफ द लर्नर, एंड द लर्निंग थ्रू कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच इज बेस्ड ऑन स्टूडेंट्स क्वेश्चंस एंड एक्सप्लोरेशन। सो दीज आर द एडवांटेजेस। बट लाइक एवरी साइड हैज़ टू पॉइंट्स, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, उसी तरीके से जो हमारा कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच है उसके लाभ तो बहुत हैं लेकिन कुछ इसमें कमियां भी हैं। तो पहली कमी तो अगर ये कहा जा सकता है कि एक है टाइम कंस्ट्रेंट की। लर्निंग विद दिस अप्रोच टेक्स मच टाइम। अगर हम कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच के थ्रू पढ़ाते हैं या अधिगम कराना चाहते हैं तो उसमें समय बहुत ज़्यादा लगता है दैन यूजुअल टीचिंग। सो आज के सिनेरियो में जो ब्रॉड सिलेबस है, इतने सिलेबस बहुत ब्रॉड होता है बच्चों का, तो यहाँ पर हमको प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो कंस्ट्रक्टिविस्ट अप्रोच हम हमेशा फॉलो नहीं कर पाते हैं, बिकॉज हमें टाइम कंस्ट्रेंट है, हमें अपने सिलेबस को भी कवर करने की ज़रूरत पड़ती है। सेकेंड डिसएडवांटेज या कहें सेकेंड लिमिटेशन इसका ये हो सकता है कि इट वर्क्स बेस्ट विद चिल्ड्रन ऑफ द प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड एंड दोज हु हैव सफिशिएंट रिसोर्सेज, गुड एनवायरनमेंट। दैट मीन्स कि जो प्रिविलेज्ड बैकग्राउंड के बच्चे हैं उनके लिए तो ये उपागम बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन जो बच्चों के पास रिसोर्सेज की कमी है, जिनके पास अच्छे शिक्षक नहीं हैं, जिनके पास अच्छा अधिगम वातावरण नहीं है, वो बच्चों के लिए ये उपागम बहुत वर्क अच्छे से नहीं कर पाता। एंड
अनदर पॉइंट ऑफ लिमिटेशन इज, क्योंकि हम लोग ने अभी बात करी थी कि असेसमेंट टेक्निक थोड़ी डिफरेंट होती है, इसलिए क्योंकि यहाँ पर बच्चों को इवैल्यूएशन का बहुत डर नहीं रहता, बिकॉज दे आर नॉट रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस द करेक्ट आंसर, दे आर मोर रिक्वायर्ड टू टेल द टीचर्स हाउ दे हैव लर्न, सो इट मे लीड टू पुअर अकाउंटेबिलिटी ऑन द पार्ट ऑफ द लर्नर. So with this we have come to the end of this discussion, and in a nutshell we can say that constructivism is a theory of knowledge which says that knowledge is constructed. किसी के देने से ज्ञान प्राप्त नहीं होता बल्कि ज्ञान का निर्माण होता है, ये हम nutshell में कह सकते हैं सिद्धांत के बारे में. और two main propagators of constructivist approach are Piaget and Vygotsky, जिसमें से जो पियाजे थे दे ही एम्फसाइज्ड ऑन लर्न, ही एम्फसाइज्ड दैट लर्निंग इज इंडिविजुअलिस्टिक, बट Vygotsky एम्फसाइज्ड दैट लर्निंग डिपेंड्स अपॉन सोशल इंटरैक्शन. सो एज एन इम्प्लीकेशन ऑफ दिस वी कैन से दैट टीचर शुड ट्राई टू प्रोवाइड कंस्ट्रक्टिविस्ट लर्निंग एनवायरमेंट इन द क्लासरूम फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द स्टूडेंट्स, सो दैट द स्टूडेंट्स कैन डेवलप देयर ओन नॉलेज. थैंक यू.